बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे पास ये हिटाची का ब्लोअर है, वैक्यूम सफाई करने वाला। इसमें मोटर का फॉल्ट है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। 220 और 1000 वाट से 1300 वाट मैक्सिमम है ज़्यादा। चलिए खोल के इसको देखते हैं। खोलना बहुत ही आसान है, जैसे कि देख रहे हैं 1 2 3 4, ये 4 मिसमार खोलना है। खोल के इसको देखते हैं क्या मसला है। मोटर में फॉल्ट है लगता है, मोटर शॉर्ट कर रही है। मिसमार मैंने खोल लिए, अभी इसको ओपन करते हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, इसका मोटर जो है वो स्पार्क कर रहा है, शॉर्ट हो चुका है। मेरे पास ये थोड़ा बिस्तावल पड़ी हुई थी, मैं इसको इसमें फिटिंग करूँगा। उसी तरह इस बार दोबारा लगा दूंगा। चार को टाइट कर लिया है। ये भी इसको चालू करके देखते हैं। ये होगा रेडी। बहुत ही इजी है था। वो पुराना कर हिटाची का। मुझे दे दिए इजाज़त, अगली वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।